हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टूवर्ड सक्सेस में। और यहाँ पर आज हम देखने वाले हैं जो आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम चल रहा है उसकी कट ऑफ के कितने परसेंट चांस हैं कम रहने के और किस प्रकार की संभावित कट ऑफ रह सकती है। और मैं सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा और समझाऊंगा कैसे आपकी कट ऑफ जो है इस बार कम ही रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं ग्रुप डी की एग्ज़ाम के लिए तो मैंने आपके लिए कोर्स स्टार्ट किया ही है अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर। तो आप मुझे वहां पर फॉलो कर लीजिएगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। और अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो वहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेंगी जो कि एकदम फ्री हैं। और आप मुझे वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप मुझसे मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने एक ऑनलाइन सर्वे चल रहा है हमारा, जिसमें अभी तक काफ़ी 1000 के आसपास वोट हो चुके हैं। उसी को मैं आपको दिखाने वाला हूँ। वहाँ पर क्या नंबर्स लोग अपने कमेंट कर रहे हैं, मतलब बता रहे हैं, उन सब चीज़ों को आप देखेंगे तो आपको यकीन हो जाएगा कि जो कट ऑफ है वो कम ही जाने वाली है। तो चलिए उसको दिखा देता हूँ और फिर उसको हम एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने ऑनलाइन सर्वे पर, जहां पर मैंने आपसे पूछा था कि रेलवे ग्रुप डी में एक्सपेक्टेड मार्क्स आपके कैसे आ रहे हैं, यानी कि रेलवे ग्रुप डी में आपके कितने मार्क्स आने की उम्मीद है। तो आपको अपने नंबर यहां पर बताने हैं। अगर आपने अभी तक इसको नहीं किया है तो प्लीज़ इसमें वोट कीजिएगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसे ओपन कीजिएगा। और यहाँ से जैसे आपको लगता है कि आपके मार्क्स 90 प्लस आ रहे हैं या 85 के बीच या से 95 के बीच आ रहे हैं, जो भी आपको रेंज दी गई है इनमें से एक रेंज आपको सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर वोट कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप वोट करेंगे उसके नीचे आपको लिखा आ जाएगा थैंक यू फॉर योर वोट, और आप उसके बाद में रिजल्ट यहाँ पर देख सकेंगे। और फ्रेंड्स, साथ में इसको आपको शेयर करना है। लिंक को आप जितना शेयर करेंगे, जितने भी ग्रुप में आप शेयर करेंगे उतना ही बेनिफिट होगा। यहाँ पर जितना ज़्यादा डाटा होगा आपको भी एक्यूरेसी मिलेगी देखने के लिए। आपको कोई किसी से पूछना नहीं पड़ेगा कि कट ऑफ कैसी रहेगी। यहाँ पर आपको जो भी सारी चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगी। तो जितना हो सकता है इस लिंक को शेयर करें। यहाँ से भी शेयर कर सकते हैं, शेयर दिस लिंक के नीचे जो लिंक दिया गया है। फेसबुक से शेयर कर सकते हैं, ट्विटर से शेयर कर सकते हैं और गूगल से भी शेयर कर सकते हैं। शेयर ऑन व्हाट्सएप आप सीधे कर सकते हैं, ठीक है। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। वोट करने के बाद, रिजल्ट देखने के बाद आप शेयर ज़रूर कीजिएगा इसको। और नीचे देखेंगे आप रेलवे ग्रुप डी में एक्सपेक्टेड मार्क्स क्या रिजल्ट दिखा रहे हैं अभी एक बार आपको सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर देख रहे होंगे 911 टोटल वोट हुए हैं, जिनके अंदर से आप देखेंगे कि जो 60 से 65 मार्क्स वाले कैंडिडेट हैं जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अभी इनको आइडिया नहीं है कि इतने ही आएंगे, ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं 60 से 65 मार्क्स। तो आप यहाँ पे देखिए कितने हैं, 207 लोग ऐसे हैं 1000 के आसपास में से जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं 60 से 65 मार्क्स आएंगे। तो सोचिए, जो आप एक्सपेक्ट करते हैं जब आपकी आंसर की आती है तो उसी से कम मार्क्स आते हैं आपके जितने एक्सपेक्ट किए जाते हैं। तो यही कारण है कि जो कट ऑफ है आपकी ग्रुप डी की वो ज़्यादा नहीं जाएगी। दूसरे देखिए, 65 से 70 वाले हैं 180 और 55 से 60 वाले हैं 133। तो फ्रेंड, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ज़्यादातर लोग हैं वो 55 से 70 के बीच में जो मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं उन लोगों की संख्या काफ़ी सारी है। 70 से 75 वाले भी हैं, 75 से 80 वाले भी हैं, सभी तरीके के मार्क्स वाले हैं। 50 से 55 वाले भी हैं, 80 से 85 वाले भी हैं और बिलो 50 भी हैं। तो देखिए, आप यहाँ पर सारी चीज़ देख रहे होंगे, लेकिन जो संख्या है वो ऊपर आप देख रहे हैं 55 से 70 आप कह सकते हैं, 75 आप कह सकते हैं। इसमें ज़्यादातर नंबर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पर आ रहे हैं। तो इसी के बीच भी कट ऑफ रहेगी आपकी। अगर हम बात कर लें अभी आपके जो जनरल यूआर होता है, यूआर के लिए अगर हम बात कर लें तो यूआर की कट ऑफ आप मान के चलिए 70 के आसपास रहने वाली है। वहीं ओबीसी की अगर हम बात करें, जो ओबीसी कैंडिडेट होते हैं उनके आप ये समझिए 65 के आसपास। इसमें कुछ प्लस माइनस आप 5 भी कर सकते हैं, इधर भी आप प्लस माइनस 5 कर सकते हैं। और साथ में आप एससी वालों के कैंडिडेट की कट ऑफ देखें तो यहाँ पर आपको 60 के आसपास प्लस माइनस 5 के आसपास देखने को मिलेगी। वहीं अगर आप एससी वालों कैंडिडेट की देखें तो एससी वालों की आप एससी की हो गया, एसटी की अगर हम बात करें एसटी की तो वो भी आप देखेंगे 55 के या 50 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। तो अभी तक तो यही आइडिया लगा जा रहा है, जितनी ज़्यादा यहाँ पर मैक्सिमम कैंडिडेट वोट करेंगे, जितने ज़्यादा इसको आप शेयर करोगे उतने ही वोट्स यहाँ पर हमें मिलेंगे और उतनी ही एक्यूरेसी हमारे डाटे के अंदर आती हुई चली जाएगी। तो चलिए, इस वीडियो में इतना ही। इस लिंक को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सारी चीज़ें क्या होती हैं ग्रुप डी में, कैसे नॉर्मलाइजेशन होता है, वो सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की जाएंगी। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।